हेलो गाइस, मूवीज में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट कुछ इस तरह रिकॉर्ड किए जाते हैं जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी में दबा देना। ठीक। नंबर 1, मूवीज में जो आप उड़ता हुआ प्लेन देखते हो तो उसका साउंड कुछ इस तरह एक टायर की मदद से निकाला जाता है। नंबर 2, मूवीज में जब कोई बम फटने का सीन होता है तो उसका साउंड कुछ इस तरह रिकॉर्ड किया जाता है जो सुनने में बिल्कुल रियल लगता है। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।